लिंकला जोडला गेल्यामुळे पूर्णपणे वाहतुकीतून मोठा दिलासा मुंबईकरांना मिळेल आणि म्हणून आपण जसा एक एक फेज होतोय टप्पा तो न थांबवता उद्घाटनासाठी ते लोकांना खुला करतोय जेणेकरून तेवढा तेवढा भाग जो आहे हा लोकांच्या रहदारीसाठी खुला होतो त्यामुळे ट्रॅफिकमधून त्यांची वाहतूक कोंडीतून सुटका होती आहे त्यामुळे हा कोस्टल हायवे जो आहे हा कोस्टल हायवे टप्प्याटप्प्याने आपण खुला करत चाललेलो आहे आता तीन आठवड्यामध्ये सीलिंगला पोहोचल्यानंतर आणखी मोठा दिलासा मुंबईकरांना मिळणार आहे सीलिंग आणि नवीन एक जे आता जसं नरिमन पॉइंटची आपली हे आहे चौपाटी तशी इथे आपण करतोय पूर्णपणे जो प्रोमिनाड जो आहे हा किती किलोमीटर आहे साडेसात किलोमीटरचा एक मोठा स्ट्रेस जो आहे हा चौपाटी सारखा लोकांना त्याचाही आनंद घेता येईल त्या बाजूला गार्डन होईल मध्ये मेडियन मध्ये गार्डन होईल आणि आपण जो हाय आपला रेस्कोर्स आहे रेस्कोर्स एकशे वीस एकरचं से से जे सेंट्रल पार्क आहे मुंबई सेंट्रल पार्क इंटरनॅशनल लेवलचं करतो वर्ल्ड क्लास ते देखील आपण सबवेच्या माध्यमातून याला जोडतोय म्हणजे जवळपास तीनशे एकराचं मोठं सेंट्रल पार्क मुंबईकरांना वापरायला मिळेल हा फार मोठा प्रकल्प होणार आहे हो बिलकुल आणि तो बिंदुमाधव चौकच्या पुढे आलोय आपण हो पुढे गेलोय त्यामुळे चारशे मीटर पुढे आलेलो आहे आणि हा रस्ता झाल्यानंतर हे सगळे स्पॉट आहेत हे सगळे बायपास होणार त्यामुळे सरळ माणूस जाईल इथून डायरेक्ट सीलिंग करून एअरपोर्ट हा पूल बांधावा जोडावायन करतोय सिलिंग म्हणजे वरडीला वळसा घालून जावं लागेल आता आता डायरेक्ट थेट त्यामुळे तो पूल बांधला जाईल व्यवस्थित आणि त्याच्यामध्ये काही मध्ये अडथळे नाही आहेत ते तो डायरेक्ट जोडला जाईल आणि जसं आमच्या लोकांना अपेक्षित स्पीड आहे गाडीचा विजयाचा म्हणेन मी हिंदी, में बता हिंदी में आज कोस्टल रोड्यूपे क्या चाहेंगे, तब तक ये कोस्टल ये रोड जो आहे मुंबई वासियों के लिए बहुत एक रिलीफ लोगों को राहत ये प्रकल्प आहे जैसे जैसे बन रहा है वैसे वैसे उसको ओपनिंग के लिए उसका इंतजार नहीं हो रहा है क्योंकि तो लोगों को ये जल्द से जल्द प्रकल्प जो है यूज करने के लिए देना चाहिए तो आज अली पॉइंट से लेके बिंदु माधव चौक के 400 मीटर आगे तक ये आ, रोड जुड़ रहा है अभी ये जो आ, रोड है ये सीलिंग तक जुड़ेगा तीन हफ्ते में तो ये सब जितने भी ट्रैफिक के पॉइंट है ये सब बाईपास हो जाएंगे मॉल है बिंदु माधव चौक है स्पॉट लोटस जेटी, लो जेटी तो ते ये सब बाईपास हो जाएंगे तो सीधे लोग ट्रेवल करेंगे सीलिंग सीलिंग से एयरपोर्ट आगे और इसलिए ये जो आज का है ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण एक फेज है ये जो स्ट्रेच है इससे भी लोगों को काफी राहत मिलेगी सर अपोजिशन अलेज कर रहा है वर्ली केस में सर वर्ली केस में कितना बड़ा गार्डन यहाँ पर और दूसरी बात है एक विशेष बात कि यहाँ जो प्रोमिनर है वो इतना बड़ा गार्डन बनेगा कि महालक्ष्मी रेस कोर्स एक एकड़ जमीन कारपोरेशन को उन्होंने हैंडओवर की है वो 120 और ये 100 लगभग ऐसे 300 एकड़ जमीन में वर्ल्ड क्लास मुंबई सेंट्रल पार्क होगा सब के साथ जोड़ेंगे हम तो ये मुंबई में इतना बड़ा गार्डन लोगों के लिए ये पहली बार होता है ये बहुत बड़ी अचीवमेंट है और एक हिस्टोरिक ये प्रोजेक्ट होगा इसका भी फायदा लोगों को होगा क्योंकि मुंबई में मुंबई 24 फोर बाय सेवन चलती है थोड़ा तो आराम चाहिए उनको थोड़ा ऑक्सीजन पार्क चाहिए बड़ा तो ऑक्सीजन पार्क 300 एकड़ में ये बड़ी अचीवमेंट है बड़ा प्रकल्प होगा अपोजिशन जो है वो एलेंज करने की कवर अप करने की कोशिश की कही ना देखिए अपोजिशन हमेशा आरोप करते रहती उनके पास आरोप के सिवा दूसरा कोई काम है हम लोग कंस्ट्रक्टिव काम कर रहे हैं हम प्रैक्टिकल काम कर रहे हैं और लोगों के बीच में देख रहे हैं हमें कितने प्रोजेक्ट शुरू है कई मुंबई में देखो कितने बड़े प्रोजेक्ट चालू है मेट्रो के हैं ये कोस्टल के हैं अटल सेतु है ये कारशेड है ये सब हम कर रहे हैं ये अपोजिशन को दिखाई नहीं देते हिट एंड रन में हिट एंड रन में मैंने पहले दिन से इंस्ट्रक्शन दिए हुए है पुणे का हिट एंड रन इंसिडेंट हो गया तब से इस भी ये भी जब हुआ तो मैंने पहले पुलिस कमिश्नर को कहा कि इसमें कोई भी हो कानून के सामने सब बराबर है कोई बड़ा छोटा नहीं होता और हिट एंड रन में जो दोषी है जो गुनागार है उनको बिल्कुल बख्शा नहीं जाएगा उनके ऊपर कड़ी कार्रवाई हो जाएगी उनकी जो भी है कोर्ट की कार्रवाई होगी पुलिस की कार्रवाई होगी और जो जो बार है जो देर रात तक चलते हैं पब है वहां पर और अनैतिक जो कुछ ड्रग्स है ये सब बेचने वाले जो है उनके ऊपर भी कड़ी कार्रवाई करने का आदेश मैंने दिया हुआ है इस केस में भी किसी को भी बिल्कुल सपोर्ट करना तो दूर की बात है ये सभी लोग कानून के सामने कानून के दायरे में एक समान है और इसलिए मैंने ये इंस्ट्रक्शन पहले दिन में दिया है और कार्रवाई आप देख रहे हैं सर राजेश शाह को आज आपकी पार्टी से निकाला गया क्यों चार दिन लग गए उनको पार्टी से निकालते हुए क्योंकि इतने दिन से तो केस चल ही रहा है नाम तो सामने आया ही था देखिए पार्टी से निकालना इससे जो गुनागार है उसके ऊपर कार्रवाई करना इसको प्राथमिकता देनी चाहिए और जो विक्टिम है उनके उनको सपोर्ट करना ये पहली बात है वो प्राथमिकता है उसको प्रायोरिटी देना है ये पॉलिटिक्स करना है मैं इतना ही कहूँगा कि कोई भी केस में गवर्नमेंट की तरफ से किसी को भी सपोर्ट नहीं किया जाएगा किसी को भी मदद नहीं होगी मेरे इंस्ट्रक्शन आपने देखे पुणे में भी एक्शन हुई है और यहाँ भी आप देख रहे हैं एक्शन हो रही है एक्शन होगी किसी को भी छोड़ा नहीं जाएगा कोई भी इलीगल काम करेगा उसको कानून छोड़ेगा नहीं सर क्या मुआवजा देंगे सर क्या आप मुआवजा देंगे मुआवजा देंगे सर मुआवजा देंगे हमारे ही वो परिवार के लोग हैं ऐसा मैं मानता हूँ और निश्चित रूप से उनको भी जो सपोर्ट चाहिए कानूनी सपोर्ट चाहिए उनको आर्थिक सपोर्ट जो भी है वो कम करें क्या आप करेंगे सर दिल्ली मुझे मार्च में मोटा पुरस्कार दिला जा लाख रुपए देंगे उनके परिवार उनके परिवार को मुख्यमंत्री सहायता निधि से दस लाख रुपए देंगे वो हमारे परिवार के हैं और जो भी सपोर्ट उनको लगेगा महाराष्ट्र महाराष्ट्र सरकार अतिशय महत्वा कृषि पुरस्कार प्राप्त मिळालेला आहे अनाऊन्स झालेला आहे की महाराष्ट्रातल्या राज्यातल्या शेतकऱ्यांचा सन्मान आहे माझ्या सर्व सहकाऱ्यांचा सन्मान आहे हा संपूर्ण मंत्रिमंडळाचा सन्मान आहे कारण शेतकऱ्यांसाठी ज्या योजना आपल्या सरकारने सुरू केल्या आज कृषी क्षेत्रामध्ये जी आपण प्रगती करतोय जे जी शेतकऱ्यांचं जीवनमान उंचावण्यासाठी ज्या योजना आपण केलेल्या आहेत आणि जे मोठ्या प्रमाणावर पर्यावरण समतोल राखणं त्यासाठी मोठ्या प्रमाणावर वृक्षारोपण करणं आणि या कृषी विभागामध्ये नवीन नवीन रिफॉर्म्स आणणं हे आपलं सरकार करत आहे त्यामुळे आजचा पुरस्कार मिळालाय मी त्यांना धन्यवाद गरजा हिंदुस्तान चॅनलला ला सबस्क्राईब करा आणि ताज्या घडामोडी जाणून घेण्यासाठी बेल ऐकॉन प्रेस करा